हेलो फ्रेंड्स, आज 1005 HP का प्रिंटर आया है। इसके अंदर प्रॉब्लम देखिए। आज हम ऑन करते हैं जब रेडी मोड पे तो आ रहा है, मगर एक हमिंग की आवाज़ करता है। इसका ये प्रॉब्लम मेन मोटर से हो सकता है, पीछे का मेन पिकअप असेंबली है उधर का प्रॉब्लम हो सकता है। हम इसको चेक करेंगे। हम इसको अपने प्रिंटर को पहले ओपन कर लेंगे। इसके ऑन करने से, इसको स्टार्ट करने से पहले हम अपना पीछे पावर बटन बंद कर देंगे और कोड निकाल देंगे पीछे। हम अपने प्रिंटर को ओपन कर लेंगे। हम इसका पहले पिकअप असेंबली को पीछे का चेंज करके देखेंगे। हमारे पास पिकअप असेंबली रखा हुआ है, ये है असेंबली, इसका पेपर पिकअप असेंबली है। ये हम इसको नया लगा के देखेंगे, जिससे हमें प्रॉब्लम समझ में आ जाएगी। चलिए हम प्रिंटर को ओपन करते हैं। पीछे ये 3 नट हैं, इनको खोल लेंगे। इस तरह से बगल का ये ढक्कन खोल लेना है। ये निकल जाएगा। इसकी कार्टेज को भी अलग कर लेंगे। लेफ्ट साइड के भी ढक्कन को हम निकाल देना। देखिए इस तरह से इसके अंदर को हम रिमूव नहीं करेंगे। पहले हम खाली पीछे से अपनी पिकअप असेंबली को निकाल दें। इस तरह से आपने इसको पिकअप असेंबली ये कहलाती है पूरी। इसको पूरा चेंज करके देख लेंगे पहले। सेंसर को निकाल लेंगे बड़े आराम से। यहाँ पे एक ये पॉइंट लगा रहता है, इसको निकाल लेंगे। बस ये निकालने के बाद हमारी पिकअप असेंबली आराम से निकल आएगी। ये नट खोल लेंगे अपन, 1 नंबर नट, ये 2 नंबर नट, 3 नंबर नट, ये 4 नंबर, ये 5 नंबर, ये 6 नंबर। 6 नट लगे रहते हैं इसमें।
इसके बाद हमें बड़े ही आराम से इसको ऐसे उठाना है, इस तरफ को प्रेस करना है और इसको ऐसे निकालना है। ये देखिए, ये हमारी पिकअप असेंबली या सेंसर असेंबली, यहाँ पूरे सेंसर भी लगे हुए हैं, इनको हमें चेंज कर देना है। इसमें हम नई लगा देंगे, इसके अंदर हम इसको सबको इंस्टॉल कर देंगे, इसके पार्ट्स। चलिए, प्रिंटर को भी एक तरफ रख देंगे। इसमें से हम अपने सभी पार्ट्स निकाल लेंगे। ये हमने निकाल लिया अपना पिकअप गियर। सेंसर निकाल लिया। पिकअप रोलर सही काम नहीं करने से बार बार मोटर ख़राब होने का इशू आता है, जिससे हमारा पूरा प्रिंटर बैठ सकता है। इसलिए पिकअप असेंबली को ही चेंज करना बेटर रहता है। पिकअप असेंबली अगर सही नहीं है तो प्रिंटर प्रॉपर्ली वर्क नहीं करेगा आपका। उसकी पिकअप असेंबली में लास्ट टाइम हमने काम किया था, हर 2-3 महीने बाद उसकी पिकअप असेंबली में इससे दिक्कत आ रही है। इसलिए हमने कस्टमर को सलाह दी कि आपको उसकी पिकअप असेंबली ही चेंज करवाएं। इसकी ये पिकअप असेंबली ख़राब हो चुकी है। इसके अंदर ख़राब क्या हो चुका है, यहाँ पे भी हमने इसका लास्ट टाइम काम किया था। ये रोल ओवर हो जाता है बार बार, ये फ्री हो चुका है, इससे ये आवाज़ भी करता है बार बार। इसको हम साइड में रख देंगे और अपने इस वाले नए असेंबली में हम इन सब सामानों को फिट कर लेंगे। सबको पोंछ लेंगे, ज़रा अच्छे से साफ कर लेंगे। इसको अच्छे से साफ कर दें।
पिकअप असेंबली से हमें कभी कभी कांटे सेंस नहीं होती है, पेपर प्रॉपर्ली नहीं पिक करता है, बार बार हमारी मेन मोटर ख़राब हो जाती है, ये सभी प्रॉब्लमें आती हैं। पिकअप असेंबली चेंज करने से हमारा प्रिंटर बिल्कुल नया हो जाएगा। अब हम इसको अपने प्रिंटर में लगा लेते हैं। इसको लगाने के लिए हमें इस वाले लॉक को देखना है, इसको यहाँ पे इस जगह एडजस्ट करके हम लोग को प्यार से पहले इसको सेट कर लेंगे। इसको अच्छे से सेट करके अपने 6 के 6 नट पूरे जैसे हमने निकाले थे उनको वैसे एज इट फिर से लगा देंगे। चलिए हम पावर लगा कर चेक करते हैं अपने प्रिंटर को। अपनी पावर को लगा लेंगे। हम देखते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है
कि हमें मेन मोटर भी चेंज करना है। देखिए ओके गाइस, रेडी लिखा आ गया है। हम टेस्ट पे निकालते हैं। इस तरह हम अपना जो पिकअप असेंबली है इससे चेंज करके ये पिकअप असेंबली इसको चेंज कर देंगे पूरी पिकअप असेंबली और अपने प्रिंटर की इस प्रॉब्लम से शूट आउट कर सकते हैं। ये मेन मोटर का इशू इसलिए है, जब तक आपका पिकअप असेंबली ये सही नहीं चलेगा। इससे भी आवाज़ आती है। ये पिकअप असेंबली यहाँ से देखिए, ये ब्रेक है, यहाँ से पिकअप असेंबली ठीक है। तो ये पेपर को सही पिक नहीं करेगा, प्रॉपरली पेपर उठाएगा नहीं, इससे भी ये प्रॉब्लम आता है। पिकअप असेंबली चेंज करने से हमारा प्रिंटर नया हो जाता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक यू।